मैं एक शेर अर्थ करता हूँ। क्या इनका लहू पी के अपना जी भरेगी, क्या इनका लहू पी के अपना जी भरेगी, बिलो बगे बिलियां दा की करेगी। देखिए एक फरमाइश हुई है, मैं वो भी पढ़ देता हूँ, शायद आप लोगों को पसंद आए। ये तेरी मोहब्बतों का रूस, तेरे इश्क का चीन है। ये तेरी मोहब्बतों का रूस, तेरे इश्क का चीन है। क्या है सचिन में लपू सा सचिन है। इससे ज्यादा एंजॉय करते हुए मैंने आप लोगों को इस पूरी महफिल में नहीं देखा। ये तेरी मोहब्बतों का रूस, तेरे इश्क का चीन है। ये तेरी मोहब्बतों का रूस, तेरे इश्क का चीन है। क्या है सचिन में लपू सा सचिन। सबसे शानदार। नहीं नहीं, इससे खराब एक और है। आप बिल्कुल इसे सबसे घटिया ना समझे, इससे भी खराब लिखा है मैंने। मैं पढ़ता हूँ। इश्क ने तोड़ा है बदन, दिल दुख रहा है। आप सबका भी बदन टूटा है और आप सबका भी सरदर्द हो रहा होगा। इश्क ने तोड़ा है बदन, दिल दुख रहा है। अंकल जी पानी पिला दीजिए, मेरा गला सूख रहा है। आप लोग बिल्कुल इस चीज से अंदाजा ना लगाएं कि मैं इसी तरीके की शायरी करता हूं। ये सब बातें आप लोगों का मानसिक संतुलन बचाए रखने के लिए की गई हैं। ऑन पब्लिक डिमांड। ये अटेंशन सीकर लड़की ने बुलवाया है मुझसे ये सब। अटेंशन सीकर कह रहा हूं तो आप निहारिका जी की तरफ देखें, इनकी तरफ ना देखें, फिर खुदा का वास्ता। मैं कुछ ठीक ठाक शेर भी लिखता हूं, मैं उससे शुरू करता हूँ। अब आप लोगों का ध्यान मेरी तरफ है तो मैं सुनाता हूँ। मैंने अक्सर देखा है कि लड़के जमीन की तरह होते हैं, लड़कियां आसमान की तरह होती हैं, और जब वो दोनों बिछड़ते हैं तो आंखों में पानी होता है। तो मैंने उसी पर एक गहरा शेर लिखा है, शायद आप लोग पहुंचेंगे साथ, वरना मेरे पास वो पिछले तरीके के दो चार और हैं, मैं वो ही डालूंगा। इस पर साथ देंगे तो संजीदा शायरी करेंगे, और नहीं देंगे तो आपको दूसरा सुनाएंगे कुछ। यही है अपनी कहानी बस, यही है अपनी कहानी बस, जमीन आसमां पानी बस। यही है अपनी कहानी बस, जमीन आसमां पानी बस। बात तो ये सबके मन में थी, बात तो ये सबके मन में थी, निकली है अपनी जुबानी। तालियां भी बजाते हैं साथ में। यही है अपनी कहानी बस, जमीन आसमां पानी बस। बात तो ये सबके मन में थी, बात तो ये सबके मन में थी, निकली है अपनी जुबानी। दो किनारों के बीच सूखी जमीन, दो किनारों के बीच सूखी जमीन, वो चली गई है रह गई है निशानी। अगला जन्म मैं तेरे साथ गुजारूंगा, अगला जन्म मैं तेरे साथ गुजारूंगा, ये तो उसके नाम लिख दी है जिंदगानी। एक और गजल सुनाते हैं, शायद आप लोग साथ दें। मेरा नाम अकेले में बोल के शायद, मेरा नाम अकेले में बोल के शायद, वो रो रहा है दिल खोल के शायद। मेरा नाम अकेले में बोल के शायद, वो रो रहा है दिल खोल के शायद। भरोसा जिन्हें खुद पे भी नहीं है मन, भरोसा जिन्हें खुद पे भी नहीं है मन, सोते भी होंगे तो आंख खोल के। वो चूमता भी है तो उंगलियों पे गिनकर,
वो चूमता भी है तो उंगलियों पे गिनकर, मुस्कुराता भी होगा तो तोल के, वो सुलहा भी मुझसे दूर दूर रह के करता है, वो सुलहा भी मुझसे दूर दूर रह के करता है, संभलता भी होगा तो डोल के शायद। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। मैं एक ताजा सुनाता हूँ जो मैंने कहीं नहीं पढ़ा अभी तक। खुदकुशी भी, चलिए पहले खुदकुशी पढ़ते हैं। बड़ी इज्जत की बात है कि जिन दीवारों पे शेर पढ़ के हमने शायरी सीखी, आज उसी दीवार पे हमारी शायरी लगी हुई है। तेरी बेवफाई से अनजान बन के हम, तेरी बेवफाई से अनजान बन के हम, पछताए बहुत इश्क में नादान बन के हम। तेरी बेवफाई से अनजान बन के हम, पछताए बहुत इश्क में नादान बन के हम, क्या पता था तू खुदकुशी करने पर आमादा है, क्या पता था तू खुदकुशी करने पर आमादा है, बहुत इतरा रहे थे तेरी जान बन के हम। होते जो हम दरिया तो ही बेहतर था, होते जो हम दरिया तो ही बेहतर था, टूट गए हैं अंदर से चट्टान बन के हम। होते जो हम दरिया तो ही बेहतर था, टूट गए हैं अंदर से चट्टान बन के हम, ये टोपी पगड़ी टीके तो सब बाद में आए थे, ये टोपी पगड़ी टीके तो सब बाद में आए थे, दुनिया में तो आए थे बस इंसान बन के हम।